Hello students, now this is the topic of today for class 10 students from chapter 13, that is magnetic effects of electric current. Okay. In the previous videos we discussed up to Fleming's left hand rule, and today we are going to have an observation, a learning for these topics like electric motor, then electromagnetic induction, then galvanometer, demonstration of electromagnetic induction by using a coil and a magnet, then Fleming's right hand rule and differences between AC and DC. Okay, so let's start. As far as electric motor is concerned, electric motor is a device which converts an electrical energy into mechanical energy. Okay, as soon as we switch on the connection of electric motor, it starts operation. So like it means that electric motor is the device which converts electrical energy to mechanical energy, and it works on this principle that when a rectangular coil is placed in a magnetic field and current is passed through it, then it rotates continuously by the effect of magnetic force, which makes it move, okay, continuously. As far as its working is concerned, there are only few points, because the entire working is not so much necessary and it's not possible to learn within this short duration video. So let's discuss only few points of the working, of its working. Firstly, in electric motor, there is a device which is used to reverse the direction of current, and that device is named as commutator ring, or we can say split rings. Okay, so split rings are used to reverse the direction of current after each revolution. Means when the coil just passes through the vertical position, then through commutator rings or through split rings, that direction of current also gets reversed. Okay, and it uses carbon brushes. Carbon brushes have the function to make contact between these split rings when they change the direction, when they reverse the direction, and through carbon brushes the supply of current gets continued in them. It does not interrupt. Okay, now so now our next topic is electromagnetic induction. In electromagnetic induction, this was discovered by Michael Faraday and Joseph Henry independently, and the most of the credit goes to Michael Faraday about electromagnetic induction. Okay, in electromagnetic induction, we induce a current through magnetic field. ठीक है, अब देखिए इसका एक तरीका है. इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन को थोड़ा इस तरह समझिए आप लोग कि जब हम किसी मैग्नेटिक फील्ड के इफेक्ट में या मैग्नेट के पोल्स के बीच में किसी कंडक्टिंग वायर को या मेटेलिक वायर को मूव करते हैं, ठीक है, क्योंकि इसका डेमोन्स्ट्रेशन हम दो तरीके से कर सकते हैं. या तो हम एक मैग्नेट के पोल्स लें और उन पोल्स के बीच में वायर को अप एंड डाउन मूव कराएं, ठीक है. तो यहां पर हम केवल एक ही डेमोन्स्ट्रेशन शो कर रहे हैं. तो उसका मतलब यह हो गया, अगर हम किसी कॉइल में किसी करंट कैरिंग वायर को, सॉरी किसी वायर को हम मैग्नेट के पोल्स के बीच में रखते हैं और उसको मूव करते हैं, ठीक है, चाहे ऊपर की तरफ चाहे नीचे की तरफ, तो उस कंडीशन में उसमें जो गैल्वेनोमीटर अटैच होता है, उस गैल्वेनोमीटर की नीडल में डिफ्लेक्शन शो होता है. यानी गैल्वेनोमीटर एक्चुअली वो डिवाइस है जो इलेक्ट्रिक करंट की प्रेजेंस को डिटेक्ट कर सकता है, ठीक है. इट गिव्स द डिटेक्शन ऑफ इलेक्ट्रिक करंट, whether it is present in that circuit or not. Clear? तो जैसे ही किसी मैग्नेट के पोल्स के बीच में, नॉर्थ और साउथ पोल्स के बीच में वायर को हमने मूव किया, तो जो गैल्वेनोमीटर की नीडल है वो डिफ्लेक्ट करेगी. इसी तरीके से जब हम उस वायर की मोशन की डायरेक्शन को रिवर्स करते हैं, तो वो रिवर्स दो जो नीडल है गैल्वेनोमीटर की, उसकी डायरेक्शन भी पलट जाएगी, वो भी अपोजिट डायरेक्शन रिवर्स डिफ्लेक्शन शो करता है. तो इससे पता चलता है कि मैग्नेटिक फील्ड में या मैग्नेट के पोल्स के बीच में वायर के अंदर मूव कराने से इलेक्ट्रिक करंट इंड्यूस किया जा सकता है. इसका एक और तरीका है, अगर हम वायर को फिक्स कर दें और उसके चारों तरफ अगर मैग्नेट को मूव कराते हैं,
तो उस केस में भी इलेक्ट्रिक करंट इंड्यूस होगी, ठीक है। यानी दोनों में से किसी एक चीज का मूवमेंट होना जरूरी है, ठीक है। यानी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन को हम इस तरह समझ सकते हैं, अगर हम एक फिक्स कॉइल लें, एक फिक्स वायर है और उसके चारों तरफ अगर मैग्नेट मूव कर रही है तब भी इलेक्ट्रिक करंट इंड्यूस हो सकता है, या मैग्नेट फिक्स है और वो कॉइल मूव कर रही है या वो वायर मूव कर रहा है तो उस केस में भी इलेक्ट्रिक करंट इंड्यूस होगी। और अगर दोनों ही मूव कर रहे हैं और सेम डायरेक्शन में सेम टाइम पे मूव कर रहे हैं तो उस केस में, क्योंकि वो एक दूसरे के रिस्पेक्ट में रिलेटिवली वो स्टेशनरी है, रेस्ट में है, इसीलिए इस कंडीशन में इलेक्ट्रिक करंट इंड्यूस नहीं होगा। ओके, नाउ अब डेमोन्स्ट्रेशन हम अगर कॉइल के थ्रू और मैग्नेट के थ्रू करना चाहें तो जैसा कि आप यहाँ डायग्राम में देख रहे हैं, ये मैंने एक कॉइल लिया है, कॉइल को गैल्वेनोमीटर से कनेक्ट किया हुआ है और यहाँ ये बार मैग्नेट हमारे पास है। अब इस बार मैग्नेट को हमने पहले उसके अंदर इंसर्ट किया, कॉइल के अंदर इंसर्ट करेंगे हम, तो हम क्या देख रहे हैं, इस तरह अगर कॉइल को, ये मोशन ऑफ मैग्नेट की डायरेक्शन है ये, तो अगर बार मैग्नेट को अंदर की तरफ इंसर्ट किया जा रहा है कॉइल के अंदर तो गैल्वेनोमीटर के नेगेटिव में डिफ्लेक्शन क्लॉकवाइज आ रहा है, राइट साइड की तरफ आ रहा है। और इसी को जब हम बाहर की तरफ खींचने लगते हैं, यानी व्हेन दैट मैग्नेट मूव्स टुवर्ड्स आउटसाइड देन द डायरेक्शन ऑफ करंट आल्सो गेट्स रिवर्स्ड, है ना। तो इसका मतलब ये हुआ कि मोशन ऑफ मैग्नेट या मोशन ऑफ वायर के आधार पे करंट के डायरेक्शन को भी रिवर्स किया जा सकता है, बदला जा सकता है, है ना। तो अब आपको समझ आया कि दोनों में से किसी एक चीज का मूवमेंट होना जरूरी है और तभी उसमें इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन नजर आएगा या शो हो सकता है, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं फ्लेमिंग्स राइट हैंड रूल। फ्लेमिंग का लेफ्ट हैंड रूल हमने देखा था कि जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म के केस में यूज होता है, है ना। अब उसी तरीके से लगभग फ्लेमिंग का राइट हैंड रूल भी है, ऑलमोस्ट सिमिलर है, लेकिन इसको अप्लाई करने का और इसको लिखने का, समझने का तरीका थोड़ा सा अलग है। देखिए कैसे, फ्लेमिंग का राइट हैंड रूल ये कहता है कि अगर हम अपने राइट हैंड के थंब, फोर फिंगर और सेंटर फिंगर को म्यूचुअली परपेंडिकुलर अरेंज करते हैं, इस तरीके से एक दूसरे के परपेंडिकुलर अरेंज करें, जिसमें ये जो फोर फिंगर है हमारी ये मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन शो कर रहा है, ये जो थंब है हमारा ये थंब उस वायर के अंदर मैग्नेटिक फोर्स की डायरेक्शन को या उसके मोशन की डायरेक्शन को शो करता है, तब जो सेंटर फिंगर है वो उस कंडीशन में इंड्यूस करंट की डायरेक्शन को शो करेगी, ठीक है। तो इसमें थोड़ा सा चेंज क्या है कि फ्लेमिंग के लेफ्ट हैंड रूल में जो थंब वाला स्टेटमेंट है कि थंब हमारा उस वायर के अंदर मोशन की या उसके ऊपर लगने वाले मैग्नेटिक फोर्स की डायरेक्शन शो करता है वो लास्ट में लिखा जाता है, और इस केस में फ्लेमिंग के राइट हैंड रूल में ये सेंटर फिंगर वाला स्टेटमेंट हम लास्ट में लिखते हैं क्योंकि इसमें इंड्यूस करंट की डायरेक्शन नजर आती है इसके थ्रू, ठीक है। तो केवल इतना सा फर्क है दोनों, फ्लेमिंग के लेफ्ट हैंड रूल में और राइट हैंड रूल में। और फ्लेमिंग का लेफ्ट हैंड रूल आप जानते हैं कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक्स में यूज होता है और फ्लेमिंग का राइट हैंड रूल इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन में यूज होता है, ओके। सो नाउ लेट अस कम टू आवर लास्ट टॉपिक ऑफ टुडे, एसी एंड डीसी। एक्चुअली होता क्या है ये एसी और डीसी, ये इसके डिफरेंसेस में आपको पता चल जाएगा, इसकी डेफिनेशन का भी एक वर्ड बन सकता है। तो एसी इज एक्चुअली अल्टरनेटिंग करंट, अल्टरनेटिंग करंट मीन्स ये वो करंट है जिसमें करंट की डायरेक्शन चेंज होती है, मीन्स व्हेन करंट फ्लोज इन रिवर्स डायरेक्शन आल्सो, व्हेन करंट चेंजेस इट्स डायरेक्शन, सो दैट इज कॉल्ड एज अल्टरनेटिंग करंट। एंड डायरेक्ट करंट इज व्हेन करंट फ्लोज इन वन डायरेक्शन ओनली विदाउट रिवर्सिंग इट्स डायरेक्शन, सो दैट इज कॉल्ड एज, दैट इज नोन एज डीसी और डायरेक्ट करंट, ओके। तो डायरेक्ट करंट जिसमें डायरेक्शन करंट की चेंज नहीं होगी, एक ही डायरेक्शन फ्लो करेगी करंट, और अल्टरनेटिंग करंट जिसमें करंट की डायरेक्शन रिवर्स हो जाती है, चेंज होती रहती है आफ्टर ए पीरियडिक इंटरवल, मीन्स एक सेकंड के 100वें हिस्से में, 100th ऑफ अ सेकंड दिस डायरेक्शन ऑफ करंट गेट्स रिवर्स्ड, ओके। सो फर्स्ट पॉइंट हो गया। नाउ सेकंड पॉइंट इज कि जो डायरेक्ट करंट है उसको हम लंबी डिस्टेंसेस तक, लॉन्ग डिस्टेंसेस तक ट्रांसपोर्ट नहीं कर सकते, it loses a lot of energy, it has a great loss of energy, so this direct current cannot be transported for long distances, whereas alternating current it can be easily transported to long distances without much loss of energy, okay. Now the third point of difference is
कि अल्टरनेटिंग करंट में जो डिवाइसेज हैं जो एसी के ऊपर वर्क करते हैं उसमें जैसे आपका बाइसिकल का डायनेमो है, ठीक है, कार अल्टरनेटर्स हैं, पावर हाउस जनरेटर्स हैं, ये सारे एसी के एग्जांपल हैं। और डायरेक्ट करंट के एग्जांपल जैसे ड्राई सेल कार बैटरी, ड्राई सेल बैटरी, ओके, तो ये आपके डायरेक्ट करंट के एग्जांपल्स हैं। सो गाइस, दिस इज ऑल फॉर टुडे दिस टॉपिक एंड आई बिलीव यू माइट हैव अंडरस्टूड एंड योर होमवर्क इज कीप डूइंग योर इंडेक्स क्वेश्चंस अप टू दिस टॉट टॉपिक्स एंड वेदर दे आर इनसाइड द चैप्टर्स और दे आर आफ्टर द चैप्टर एंड कीप वॉचिंग वीडियोज कीप शेयरिंग विद योर फ्रेंड्स एंड अदर नोन पीपल कीप लाइकिंग कीप योर सेल्फ सेफ हैव ए गुड डे गॉड ब्लेस यू थैंक यू